आपका बताइए, आपका कैसा लग रहा है? मुझे तो बहुत आराम आया है। हाँ। और मेरी गर्दन तो बिल्कुल पहले आपका घुटने में दिक्कत थी? घुटने में तो बहुत, जब मैं पहले आधा घंटा नहीं टहलती थी, अब 1 घंटा टहल रही हूँ। 1 घंटे टहल लेते थे, अब हाँ भी जी। कोई दिक्कत नहीं आ रही घुटने में? बिल्कुल नहीं। फिर आपका उसके बाद मैंने सर्वाइकल स्टार्ट किया था। हाँ जी, तो हाँ सर्वाइकल जी। में मैं तो बहुत ज्यादा था, मैं झुक के कुछ भी नहीं कर पाती थी। अब मैं सब कर लेती हूँ सब कुछ। और गर्दन मेरी अच्छे से मुड़ रही है। अब सब कुछ बढ़िया है? हाँ जी, कोई दिक्कत तो नहीं लग रही? नहीं। अभी आप एक बार वॉक करके दिखा दीजिए। हाँ। पूरा अच्छे से चल के। मतलब कि 5 से 6 बार में मुझे पूरा आराम है। ये इतनी बारी कराया ना। कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना अब? नहीं, अब बिल्कुल सब हाँ। मेरी शुगर भी ठीक है। चलिए, और स्टेटमेंट से आपका शुगर भी कम हुआ है? हाँ जी, हाँ जी। तो मतलब 100 से नीचे नहीं आया था। देखो, वॉक करने Actually, से- मैं इसका- वॉक करने से तो हुआ है ना शुगर कम। शुगर का वॉक करने से हुआ है, तो वॉक पहले वॉक भी नहीं कर पाती आप थी। दोनों लोग फ्रेंड है ना? हाँ जी, हाँ जी। अभी तो मतलब पहले तो ये घुटने की दर्द की वजह से वॉक